छोटे चिंटू मैं तुम्हें घर ले जाऊंगा। तुम बताओ मैं कौन सा गाड़ी हूँ? तुम तो बस हो। अरे वाह, सही जवाब। चलो अब बस में बैठो। चिंटू की मम्मी तुम बताओ मैं कौन सा गाड़ी हूँ? अरे तुम तो एक कार हो। सही जवाब। चलो तुम भी गाड़ी में बैठो। अरे चोर तुम बताओ मैं कौन सा गाड़ी हूँ? अरे तुम्हें तो सभी लोग जानते हैं। रुको रुको अभी बताता हूँ, लेकिन उससे पहले तुम तुम्हारे पापा से प्यार करते हो तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो और कमेंट में आई लव यू पापा लिख दो। अरे तुम तो टैक्सी हो। नहीं, गलत जवाब। अब तुम पुलिस स्टेशन चलो।